अस्सलाम वालेकुम। मैं क्या मैं भाइयों को बता भी दूँ किस जगह लगाना है। ये देखें, ये जगह, ये देखें, ये बन जाती है इस तरह। ये आप पकड़े इसको, कोई बंदा पकड़ ले, ये जगह, यानी ये जगह, इसको पार उठा के ऐसे अपने पार उठाने और उसमें स्प्रे कर देना। ये पार उठा के ना इस तरह ये अंदर स्प्रे कर दे। जिसके अंदर ये लग गया तो ये साफ होता है। परिंदे की ये वाली पौधों के ये पोर्शन में आप पार उठाएं ऐसे और उसके अंदर स्प्रे कर दें तो इंशाल्लाह ये अपना उसको लग जाएगा। और इसी से जो है जब आंखों की तरफ पानी पीने जाती हैं तो यहाँ से जब गुजरती हैं तो वो तकरीबन क्या लेते ख़त्म हो जाती हैं। शुक्रिया।